मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। मौसम का बदलेगा मिजाज। 24 जनवरी को भारी बारिश का अलर्ट। 24 से 28 जनवरी तक उत्तर भारत में पश्चिमी विक्षोभ का असर देखने को मिलेगा। मौसम विभाग के अनुसार बारिश, तेज हवाएं और कोहरा छाने की संभावना है। देश भर में कई हिस्सों में कड़ाके की ठंड के बाद अब मौसम एक बार फिर करवट लेने जा रहा है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक 23 और 24 जनवरी के आसपास एक सक्रिय पश्चिमी विक्षोभ उत्तर भारत को प्रभावित करेगा। इसके चलते दिल्ली, एनसीआर, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और कश्मीर में मौसम का मिजाज पूरी तरह बदल सकता है। आईएमडी के ताजा पूर्वानुमान के मुताबिक दिल्ली, एनसीआर में 23 जनवरी को गरज चमक के साथ हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। इस दौरान तेज हवाएं चलने और सुबह और देर रात मध्यम स्तर का कोहरा छाया रहने की संभावना है। राजस्थान में भी मौसम का मिजाज बदलने वाला है। आईएमडी के मुताबिक 22 से 24 जनवरी के बीच जोधपुर, बीकानेर संभाग और शेखावटी के कुछ क्षेत्रों में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। इसके अलावा 26 से 28 जनवरी के बीच एक और पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने की संभावना है, जिससे ठंड और अधिक बढ़ सकती है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने 24 जनवरी को दिल्ली, उत्तर प्रदेश और बिहार समेत 9 राज्यों में बारिश का अलर्ट जारी किया है। साथ ही उत्तर भारत के कई राज्यों में तेज हवाएं चलने और बिजली कड़कने का पूर्वानुमान भी जारी किया गया है। कड़ाके की सर्दी और घने कोहरे के बीच जम्मू कश्मीर, हिमाचल, पंजाब और दिल्ली, उत्तर प्रदेश में एक बार फिर से बारिश को लेकर भारतीय मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी ने 24 जनवरी को अलर्ट जारी किया है। पंजाब में गरज चमक के साथ ओलावृष्टि, बिजली कड़कने और 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलने का अनुमान है। इसके अलावा 24 जनवरी को जम्मू कश्मीर, लद्दाख में काफी बड़े इलाके में बारिश होने की संभावना जताई गई है। यूपी में बादलों का डेरा, तेज हवाओं संग होगी भयंकर बारिश से लेकर मथुरा तक आईएमडी की चेतावनी। यूपी में आज से बारिश का दौर शुरू होने वाला है। मौसम विभाग का कहना है कि पश्चिमी विक्षोभ के असर से बादल छाए रहेंगे और प्रदेश के कई हिस्सों में गरज चमक के साथ बारिश होगी। यूपी में आज से बारिश का दौर शुरू होने वाला है। मौसम विभाग का कहना है कि पश्चिमी विक्षोभ के असर से बादल छाएंगे और प्रदेश के कई हिस्सों में गरज चमक के साथ बारिश होगी। मौसम विभाग का कहना है कि 2 नए पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हो रहे हैं, जिसकी वजह से आज मेरठ, गाजियाबाद, नोएडा, बुलंदशहर, हापुड़, बागपत, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, शामली, मुरादाबाद, बिजनौर, रामपुर, अमरोहा, संभल, बरेली और उसके आसपास के इलाकों में बारिश हो सकती है। राजस्थान में बदलेगा मौसम का मिजाज। 24 जनवरी से बारिश, गरज चमक और आगे कोहरे का अलर्ट। राजस्थान में जनवरी की ठंड के बीच अब मौसम खराब रुख बदलने जा रहा है। बीते 24 घंटों में राज्य का मौसम शुष्क रहेगा, जबकि कुछ इलाकों में हल्के से मध्यम कोहरा दर्ज किया गया। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने ताजा बुलेटिन के मुताबिक 25 जनवरी से पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होगा, जिसका असर राज्य के कई हिस्सों में दिखेगा। मौसम विभाग के मुताबिक 26 जनवरी को जोधपुर और बीकानेर संभाग समेत शेखावटी क्षेत्र के कुछ हिस्सों में मेघ गर्जन के साथ हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। पूर्वी राजस्थान की जयपुर, भरतपुर संभाग में कहीं कहीं हल्की बारिश के आसार हैं। पश्चिमी विक्षोभ पश्चिमी राजस्थान के बीकानेर संभाग में भी छिटपुट बूंदाबांदी संभव है। मौसम विभाग के मुताबिक इन मौसमी परिस्थितियों के प्रभाव से प्रदेश के कुछ जिलों में 24 जनवरी को मेघ गर्जन के साथ 30 से 35 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से झोंकेदार हवाएं चलने की संभावना है। साथ ही पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कहीं कहीं ओलावृष्टि भी संभावना है। इस वजह से प्रदेश के कुछ जिलों को ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। मौजूदा पश्चिमी विक्षोभ के कारण 25 जनवरी को जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में भारी बारिश और बर्फबारी हो सकती है। वहीं पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और राजस्थान में भी बारिश की संभावना जताई गई है। पश्चिमी हिमालयी क्षेत्र के कुछ जगहों पर भारी बारिश और बर्फबारी के साथ ओलावृष्टि, बिजली कड़कने और तेज हवाएं चलने की संभावना है। इस दौरान उत्तर पश्चिम भारत के मैदानी इलाकों में भी बारिश हो सकती है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार एक पश्चिमी विक्षोभ के कारण 25 जनवरी को पश्चिमी हिमालयी क्षेत्र के कुछ जगहों पर भारी बारिश और बर्फबारी के साथ ओलावृष्टि, बिजली कड़कने और तेज हवाएं चलने की संभावना है। इस दौरान उत्तर पश्चिम भारत के मैदानी इलाकों में भी बारिश हो सकती है।